मिस्टर यासीन, आपको आपकी आफरीन याद कर रही है, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर यासीन, आपको आपकी आफरीन याद कर रही है, प्लीज पिक अप द फोन। सो हेलो दोस्तों, मैं चैनल होस्ट आपका दोस्त है। इसमें दोस्तों जो कमेंट आता है यासीन लव आफरीन नाम का इंटरव्यू बना, तो मैं आज यासीन लव आफरीन नाम का इंटरव्यू लेके और आप इस टाइप नाम की वीडियो बना, तो मुझे कमेंट से कहने के बाद ना अपना आपको जेफ करना या किसी भी नाम से आप इंटरव्यू बनाना चाहते हो, मुझे कमेंट से कहने के बाद ना मैं उसके नाम के इंटरव्यू पर जल्द से बनाकर अपलोड करने की कोशिश करूँगा। अगर आप मेरे चैनल पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना। इसी को जब भी आपके नाम के इंटरव्यू बनाएगा अपलोड करूँगा, आपको नोटिफिकेशन जाएगा, आप इंटरव्यू को जिले के डाउनलोड करके सेट कर सकोगे।